मिला दो इतना। जब मुंह खोलती है ना तब थोड़ा सा अंदर डालो, साइड से साइड से। बेबी मम्मा है, मम्मा पिला रही है। अब है ना, मैं से पकड़ो जैसे मैंने बोला था वैसे पकड़ो। हाँ पहले तुम पकड़ना सीखो, समझ में आएगा। वो मुंह बोलेगा, अपने आप दे दीजिए थोड़ा अंदर करके। तुम सामने से डाल रही हो। ये एक आंख बंद और एक खुली लग रही है कि ऐसे ही है? खोल रही हो? पियो बेटा। अभी भूख नहीं लगा होगा। अच्छा, जब ऐसे ही करके दे दोगे भूख लगा है तो अच्छे से तारा ऐसे पेट पे सपोर्ट दे दूँगी। देखो जब आप दे दोगे दूर से ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा ठंडा होगा तो नहीं पिएगा। और फिर रहने से पहले हमेशा डायपर चेंज करके रहेगा। अच्छा, पेट पर आने चाहिए, ठीक है। अभी ना इसको वर्किंग करा करती हूँ ऐसे करके। हाँ ऐसे डरिए नहीं तो उल्टी करेगी, गैस निकालने के लिए ऐसे करो। अच्छा यहाँ पे ऐसे करो। हाँ सपोर्ट कर दीजिए ऐसे से। हाँ ऐसे करना। करो पीछे। नहीं है तो आप आपका कंधे पे ऐसे लगा के बाहर से ऐसे कर सकते हैं, क्योंकि करना है इसमें। हाँ एक साउंड आया ना, हाँ। ऐसे एक साउंड आ गया। अच्छा ये साउंड आना चाहिए। वो बर्प। कुछ काम नहीं, साउंड आना भी चाहिए, कुछ लोग बच्चे को नहीं आ जाएगा, इसलिए भी आपको करना पड़ेगा। ऐसा करके रखो उसमें, नहीं है तो वो गैस नहीं जाएगा बच्चे को पेट से। अच्छा कितनी देर तक करना डॉक्टर? नहीं वो एक 5 मिनट के आसपास। 5 मिनट? हाँ नहीं है तो कुछ सेकंड्स के लिए कर दीजिए, कोई अच्छा। प्रॉब्लम नहीं। इसको नींद आ रही है। जब आप फीड दे के ऐसे करके फिर बच्चे अगर उल्टी करता है इसमें मतलब ये है कि अच्छे से भर्ती नहीं मिला है। अच्छा, फिर अच्छे को लेना है। ठीक है। थोड़ा और भी दे दीजिए। हाँ ऐसे भी कर दीजिए।